हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और लाजवाब मोदक, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। गणेश चतुर्थी आने वाला है तो मैंने सिंपल और आसान तरीके से ये मोदक बनाए हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने ली एक कढ़ाई और उसमें रख दिए 2 चम्मच के लगभग घी। और जैसे ही घी मेल्ट हो जाए इसमें ऐड कर लेंगे बेसन। मैंने आधे कटोरे के लगभग बेसन ऐड किया है और अब इसे हम भून लेंगे। जैसे ही बेसन का कलर चेंज हो जाए और अच्छी सी खुशबू आने लगेगी तो मैं इसमें नारियल का बुरादा ऐड कर लूंगी और इसे भी थोड़ी देर भून लेंगे मीडियम आंच पे। और अब मैं इसमें ऐड करूंगी चीनी। स्वाद अनुसार आप पिसी हुई चीनी भी ऐड कर सकते हैं और गुड़ हो तो वो तो और भी बढ़िया। और अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। यकीन मानिए, जब आप इस तरह से बनाओगे ना तो गणपति जी के तो फेवरेट है ही मोदक, आपके भी फेवरेट हो जाएंगे, क्योंकि ये सबसे आसान तरीका और सिंपल तरीका है। मैं इसमें थोड़े से किशमिश और मिल्क पाउडर 2 चम्मच के लगभग ऐड कर लूंगी और अच्छे से मिक्स कर लूंगी। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसमें से थोड़ा सा 1 बड़े चम्मच के लगभग निकाल लूंगी अंदर स्टफिंग के लिए मोदक के। और अब मैं इसमें भी दूध ऐड करूंगी और इसका एक डोसा बनाएंगे। जब तक कि इस तरह ना हो जाए तब तक हम इसको पकाएंगे। और जो हमने निकाल रखा है उस पे भी हम ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे और थोड़ा सा घी या दूध के साथ उसका भी एक डोसा तैयार कर लेंगे अंदर की स्टफिंग के लिए। और अब हम इसे भी एक प्लेट में रख लेंगे। ठंडा होने के बाद इसके मोदक बनाएंगे। और ये देखिए ठंडा हो चुका है। तो अब मैं लूँगी मोदक का सांचा और उसे थोड़ा घी से ग्रीस कर लूँगी और बंद कर देंगे। और इस तरह से बेसन का मिक्स डालकर चारों तरफ से दबा लेंगे। इस तरह से आप देख सकते हैं। और इस मोदक को बनाना बहुत ही आसान है, ट्राई कीजिएगा। और इस तरह से मैंने बीच में गैप छोड़ा था। और अब हम लेंगे स्टफिंग बनाया था जो हमने, उसे डाल लेंगे और इस तरह से इसको कवर कर देंगे बाहर से, आप देख सकते हैं। और अब इसे धीरे से खोलेंगे। और ये देखिए बेसन के मोदक बनकर तैयार है। इस तरह से हम सारे बना लेंगे। ये देखिए ये हमारे सारे मोदक बनकर तैयार है। और आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और आप किस तरह से बनाते हैं वो भी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।